साले पर और स्वान के साथ मिलकर एक्शन ड्यूटी कार्रवाई करते हैं। इस एक्शन ड्रिल में हमारे 7 डॉग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिसमें डॉग बीना, डॉग वायल, डॉग जैकी, दीपिका, डांसर और बिपाशा। सभी डॉग लेब्रा के हैं, लेब्रा ब्रीड है इनकी, और इनकी लगभग एक 4.5 से 3 साल के एज में है सभी डॉग। महोदय, यहाँ पर भाग नंबर 1 एक्शन ड्रिल समाप्त होता है। अभी हम चलते हैं भाग नंबर 2 ऑब्स्टिकल। महोदय, आप अपना ध्यान सामने ग्राउंड पर ले जाएं, जहां पर कुछ ऑब्स्टिकल्स को पार करते स्वान दिखाई देंगे। महोदय, स्वान को ऑब्स्टिकल इसलिए कराते हैं या प्रशिक्षण देते हैं जब कहीं किसी प्रकार की आपदा होती है, जैसे बिल्डिंग कोलैप्स, कहीं एक्सीडेंट, तो उस समय स्वान को सर्च करने के दौरान किसी भी प्रकार का तंग रास्ता, मंदिर या ऊंचाई वाले जगह इत्यादि पार करने में आसानी होती है। महोदय, यह तभी हो सकता है जब हम स्वान को विभिन्न प्रकार के ऑब्स्टिकल पार करने की प्रशिक्षण दें। यहाँ पर महोदय हमारा भाग नंबर 2 समाप्त होता है। महोदय, हम चलते हैं भाग नंबर 3, जो है रबर शर्ट।